मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। मैं पहली बार क्रॉस कंट्री राइड कर रहा हूँ और ये है नेपाल बॉर्डर जो अभी मैंने पार करा है। नेपाल से पहुंच चुके हैं और अब यहाँ पे मेरे को अपनी बाइक का भंसार बनाना है, यानी कि इंडियन भाषा में बोले तो परमिट। तो चलो जाके देखते हैं कि कैसे परमिट यहाँ पे बनता है। मैं हूं अभी भालुवांग, ये नेपाल में एक जगह है और यहाँ से काठमांडू 350 किलोमीटर। तो लेट्स गो टू दी काठमांडू। पशुपतिनाथ मंदिर की पूजा, यहाँ पे पूजा इस तरीके से होती है।